نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وأملا متقبلا آمين ثم آمين شراب كتاب الغسل باب نمبر سات خوشبو لگا کر نہانا حدیث نمبر 194 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا گویا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگ میں خوشبو کی چمک دیکھ رہی ہوں جب آپ احرام باندھ رہے ہوتے تھے مدنی دور حجۃ الوداع کا موقع اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ایک عمل اور ایک مشاہدہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احرام پر اور آپ کے بالوں کو دھونے کے بعد تیل کی طرح خوشبو لگاتی تھی تو یہ خوشبو ہے جس کا وہ تذکرہ احرام کی حالت میں جو انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں پہ لگائی اس کا تذکرہ کر رہی ہیں کہ میں اس کو ابھی بھی دیکھ رہی ہوں گویا انہوں نے مینشن کرنے کا یہ طریقہ ظاہر کیا کہ ایز اف دیٹ امیج اینڈ دیٹ میموری از سو لائیو ان مائی مائنڈ کہ مجھے ابھی بالکل جیسے تازہ ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے وہ موقع جو ہے وہ دیکھ رہی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی زوجہ محترمہ کی محبت ان کا قرب ان کی کلوزنیس ان کی خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خوشبو کو پسند کرنا آپ کا انتہائی نفیس طبیعت ہونا یہ سب کچھ تو پتہ چل ہی رہا ہے لیکن یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ احرام پہننے سے پہلے احرام پر خوشبو لگائی جا سکتی ہے اور وہ خوشبو اگر بعد میں بھی جاری رہے تو وہ منع نہیں ہوگی ویسے احرام کی پابندیوں میں سے ہے کہ احرام کی حالت میں مردوں اور عورتوں دونوں ہی کو خوشبو لگانے کی پابندی ہے لیکن جو خوشبو احرام سے پہلے لگا لی گئی جسم پہ لگا لی گئی یا احرام پہ لگا دی گئی اس کا اثر نیت اور احرام کے بعد بھی جاری رہے تو اس کی منائی گئی ہے البتہ احرام پہن لینے کے بعد نیت کر لینے کے بعد اگر خوشبو لگائی گئی تو وہ منع ہے وہ احرام کی پابندیوں میں سے ہے اور اگر غلطی سے بھی لگ گئی تو اس پر دم واجب ہوگا باب نمبر 8 دوران غسل بالوں میں خلال کرنا خلال کا مطلب ہے کہ انگلیوں کے ساتھ بالوں کی جڑوں میں انگلیاں پھیرنا تاکہ پانی اچھی طرح سے بالوں کے درمیان اور سر کی جلد تک پہنچ جائے حدیث نمبر 195 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تھے تو پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتے تھے پھر نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے تھے پھر اپنے دونوں ہاتھوں سے بالوں کا خلال کرتے تھے اور جب آپ سمجھ لیتے تھے کہ خال تر ہو چکی ہے تو اس پر تین بار پانی بہاتے پھر اپنا باقی جسم دھوتے تھے سر کے بالوں کا خلال یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بتایا جا رہا ہے اور طریقہ وہی کہ ہاتھ دھونا پھر نماز کی طرح نماز کے وضو کی طرح وضو کرنا اور پھر پہلے سب سے سر کے بالوں کا خلال کرنا اب سر کے بالوں کا خلال کرنا یہ تمام آئمہ کی متفقہ رائے ہے یعنی تمام آئمہ اکرام اس بات پر متفق ہیں کہ پاکی اور طہارت کا غسل چاہے مرد چاہے عورت
किसी भी हालत में जब पाकी या तहारत या बाथ और प्योरिफिकेशन हो रहा हो तो बालों के सर के बालों का खलाल करना तमाम आयमा की मुत्तफिक राय है। दाढ़ी का खलाल, इसमें कुछ राय फ़र्क है। इमाम मालिक के नज़दीक दाढ़ी का खलाल करना गुस्ल में, सर के बालों का खलाल वाजिब है लेकिन दाढ़ी के बालों का खलाल वाजिब नहीं है, ये इमाम मालिक की राय है। इमाम अबू हनीफा की राय कि दाढ़ी का खलाल गुस्ल में वाजिब है लेकिन वुजू में वाजिब नहीं है। इमाम शाफई की राय ये है कि दाढ़ी का खलाल वाजिब ही नहीं है, ये तखलील, दाढ़ी की तखलील सुन्नत है। बहरहाल इसमें फ़र्क ज़रूर है राय में। दाढ़ी गुसल के दौरान दाढ़ी के खलाल में तो आयमा की राय में फ़र्क है, लेकिन ये बात हतमी राय सबकी है कि खलाल है या नहीं है, दाढ़ी के नीचे की जो खाल है उसका तर होना फ़र्ज है, उसका तर करना फ़र्ज है, उसके बगैर गुसल नहीं होगा। बाब नंबर 9, मस्जिद में आने के बाद जनाबत का इल्म हो तो फौरन निकल जाए और तयम्मुम ना करे। हदीस नंबर 196, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि एक दफ़ा नमाज के लिए तकबीर कही गई, जब सफ़ें बराबर हो गईं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। मदनी दौर की हदीस है और हयात तैयबा का मदनी दौर के पीरियड का वाक्या है। आप मस्जिद नबी में तशरीफ़ लाए हैं, अजान के बाद अकामत पुकारी जा चुकी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकामत के पुकारने के बाद तशरीफ़ ला रहे हैं। बहुत दफ़ा ऐसा होता था कि आप अजान सुनते थे, अपने हुजरे में सुन्नतें अदा करते थे और अकामत पुकारी जाती थी और आप अकामत की आवाज़ सुनकर अपने हुजरे से मस्जिद नबी की तरफ तशरीफ़ लाते थे। बहुत दफ़ा ऐसा होता था कि आप तशरीफ़ ला रहे होते थे और आपको देखकर इमाम अकामत पुकारते थे। तो गया ये पता चलता है कि अकामत इमाम के आने से पहले पुकारी जा सकती है। इमाम अकामत सुन के भी आए तो भी दुरुस्त है, या अकामत पढ़ने वाला इमाम को आते हुए देखकर अकामत पढ़ने लगे तो भी दुरुस्त है। तकबीर के लिए जब सफ़ें बराबर हो गईं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, जाए नमाज पर खड़े होते ही आपको याद आया कि आप जनाबत से हैं, चुनाचे आपने हमसे फरमाया कि अपनी जगह पर रहो, फिर आप लौट गए और जल्दी से गुसल करके वापस तशरीफ़ लाए और आपके सर मुबारक से पानी टपक रहा था, आपने नमाज के लिए अल्लाहु अकबर कहा और हम सब ने आपके साथ नमाज अदा की। ये बशरी तकाज़ों पर आपको भूल चूक का मामला लाहक हुआ। बशरी तकाज़ों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भूल गए थे कि आपने जनाबत के बाद गुसल नहीं किया था। गोया यहाँ से एक बात का तसव्वुर समझ आ रहा है कि नबी बशर थे, दूसरा ये कि बशरी तकाज़ों पर उनको भी भूल चूक का तसव्वुर लाहक होता था। लेकिन अगला रवैया नज़र आ रहा है कि जब बशरी तकाज़ों पर भूल चूक का मामला या कमी होती थी तो वो उसको अना का मामला नहीं बनाते थे। लम यसरू अलामा फालू वहुम यालमून, जानते बूझते किसी चीज पर इसरार नहीं करते। यहां पर आपने क्या किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे ही याद आया आपने उसको कवर अप नहीं किया, किसी को नहीं पता था, आपने एतराफ किया और एतराफ करने के बाद इस्लाह की, गुसल करने के लिए तशरीफ़ ले गए। आप ज़रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पोजीशन और स्टेटस को देखें, उस पोजीशन और उस स्टेटस में इतने लोगों के सामने इस कंडीशन में मानना आसान नहीं था, मुश्किल था। ये सब क्या कहेंगे,
कैसी क्रिटिसिज्म होगी, क्या तासुर कायम होगा, लेकिन उसके बावजूद जब चीज़ गलत है और इस चीज़ का पता चल जाए तो उसको मान लेना है, एतराफ करके इसलाह करनी है, अना का मामला नहीं बनाना, उसको कवर अप करके जस्टिफाई करके उस गुनाह पर इसरार करके जमे डटे नहीं रहना। ये अंबिया का तरीका है जो हमें हर नबी की तरफ से मिलता है। आपने इतराफ किया और आप गुस्ल के लिए तशरीफ ले गए। यहां से एक और बात पता चल रही है कि ये वो मौका था जब आप नमाज पर हाजिर होने से पहले गुस्ल नहीं किया हुआ था और आप गुस्ल के ना करने को भूल गए थे। गोया जनाबत के बाद गुस्ल को कभी मुअख्खर करना या डिले करना भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। लेकिन जो बात मैंने कल भी की थी, वुजू के बगैर रहने की कोई वाकया और कोई कैफियत साबित नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब गुस्ल ना करने की हकीकत का एहसास हुआ तो फिर आप मस्जिद में खड़े नहीं हुए, क्योंकि जनाबत की हालत में जुम्बी नापाक है, जुम्बी मस्जिद में नहीं रह सकता। कुछ लोगों की राय यह है कि अगर किसी शख्स को मस्जिद में जैसे एक वाकया है याद आ जाए कि जनाबत की नापाकी में है और उसने गुस्ल नहीं किया, या मस्जिद में इतकाफ के दौरान या वैसे ही मस्जिद में सोते हुए ऊंग लगते हुए एहतलाम हो जाए, तो एहतलाम या जनाबत की नापाकी के याद आने पर मस्जिद में मौजूद शख्स को तयम्मुम करके निकलना ज़रूरी है। ऐसा मामला नहीं है। कुछ आयमा की राय में क्योंकि ये नापाकी की हालत है और जनाबत की नापाकी या एहतलाम की नापाकी में मस्जिद में होना दुरुस्त नहीं है, तो उनके नज़दीक गुस्ल के लिए रुख्सत करने से पहले तयम्मुम करके फिर रुख्सत होना है। ऐसा कोई तसव्वुर हदीस से साबित नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब एहसास हुआ वो तयम्मुम किए बग़ैर रुख्सत हुए और गुस्ल करके वापस हाजिर हुए। आपके सर मुबारक से पानी टपक रहा था, यानी आपने वापस आने में जल्दी की, और वैसे भी जनाबत के बाद गुस्ल के बाद जिस्म से टपकने वाला ना पानी नापाक नहीं है, पाक है। फिर ये भी पता चलता है कि वुजू का मुस्तामिल पानी भी पाक है। वुजू के बाद जो पानी के कतरे टपक रहे हैं ये मुस्तामिल इस्तेमाल किया हुआ पानी अगर मस्जिद में भी टपक रहा है तो वो नापाक और नजस नहीं है। एक और तसव्वुर जो समझ आ रहा है कि अकामत पुकारने के बाद भी किसी जायज़ ज़रूरत पर वक्फा जमात के दरमियान किया जा सकता है। अकामत के बाद ज़रूरी नहीं है कि फौरी तौर पर जमात खड़ी हो जाए। अगर कोई जायज़ शरई उज़र है तो उसके लिए अजान अकामत पुकार देने के बाद भी नमाज की इमामत में ताखीर की जा सकती है। और बाद जमात नमाज के लिए हाजिर होने या इमामत के लिए हाजिर होने पर भी किसी जायज़ उज़र की बुनियाद पर मस्जिद से निकला जा सकता है। दीन में जहां आसानी है उस आसानी को लोगों तक ज़रूर पहुंचाना है। बस औकात लोग कहते हैं कि जी अकामत पुकारी जा चुकी है अब तो नमाज फ़ौरन ही खड़ी होनी है। भाई अगर कोई जायज़ उज़र है तो इजाज़त है, और अगर एक शख्स इमामत के लिए या जमात के लिए आ गया है तो नहीं बस अब तुम नमाज अदा किए बगैर निकल ही नहीं सकते। भाई कोई जायज़ उज़र है तो निकल सकता है। ये सब चीज़ें इन चीज़ों से ज़ाहिर होती हैं। बाब नंबर 10, गोशाए तन्हाई में नंगे या बेनबास नहाना। हदीस नंबर 197, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल एक दूसरे के सामने बरखना यानी लिबास उतार के बेलिबास होकर गुस्ल किया करते थे, जबकि मूसा अलैहिस्सलाम तन्हाई में नहाते थे। आपको पता है कि बनी इसराइल का जो बेसिक मसला, उस दिन हमने सूरह बकरा में भी पढ़ा, उन्होंने क्या किया, उन्होंने नबज़ाहु मिन वरा ज़ुहूरिहिम, उन्होंने अल्लाह की किताबों को पसे पुश्त फेंक दिया था। ऐसे किया था ना कि उन्होंने अल्लाह की तालीमात और अल्लाह की इल्हामी आसमानी किताबों को पसे पुश्त फेंक दिया था, उनको भुला दिया था। तो जब बनी इसराइल ने
और यहाँ नबियों के पैरोकारों ने अल्लाह के कलाम और अल्लाह की तालीमात को भुला दिया तो फिर उनके अंदर बेहयाई आम हो गई। और हया के बारे में हदीस के अल्फाज है ना, वमल्लम यस्ता फसनामा शेता, कि जब तुझ में हया ना रखे तो फिर तू जो चाहे कर। तो जब अल्लाह के कलाम को और अल्लाह के अहकामात को पसे पुश्त फेंका तो इनकी हया निकल गई, ये शैतान का तरनवाला बन गए और इनके लिए हर बुराई और हर गुना और हर हराम काम का दरवाज़ा खुल गया। अब ये बेहयाई करने वाले फिर सरेआम बेहयाई फहाशी उरियानी और मिल के इकट्ठे नहाने बरखाना होकर नहाने लगे। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम तन्हाई में गुसल करते थे, इज्तिमाई तौर पर मिल के गुसल करना ये बेहयाई है। और अगर मजबूरी के तहत कहीं इज्तिमाई तौर पर दरिया पर नहर पर किसी ऐसी कंडीशन में गुसल करना ज़रूरी भी हो तो फिर अपने पर्दे और अपने सतर का एहतमाम रखना ज़रूरी है, ये हया का तकाज़ा। उस दौर में भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इतनी बेहयाई के दौर में भी क्या करते थे, वो तन्हा गुसल करते थे। हदीस में आता ना कि हर दीन की एक फितरत होती है और इस्लाम की बुनियादी फितरत हया है और हर नबी हया के तरीके पर आमिल नज़र आते। तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हया का मामला है कि जब सारे लोग मखलूत महफिलों में और मिक्स इकट्ठे बरहनाओं के गुसल करते थे तो वो हया के तकाजे के मुताबिक वो तन्हा गुसल करते थे, तन्हा बरहना होकर भी गुसल करना मना नहीं है। बनी इसराइल ने कहा कि अल्लाह की कसम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमारे साथ इसलिए गुसल नहीं करते कि आप मर्ज़े फतक में मुब्तला हैं। इत्तेफाक से एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने नहाते वक्त अपना लिबास एक पत्थर पर रख दिया। असल में चूँकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अलैहदा गुसल करते थे तो ये तनकीद करते थे कि ये ज़्यादा नेकोकार हैं और ये ज़्यादा बाहया हैं, तो तनकीद करना, इस्तेहज़ा करना, क्रिटिसिज्म करना, तनकीद करना और बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाना, तो उनके ऊपर उनके उनके जो उज़्वे ख़ास हैं उसके हवाले से एक बीमारी का वो एतराज़ लगाते थे कि वो इस बीमारी में मुब्तला हैं तो उस ऐब को छुपाने के लिए हमारे साथ गुसल नहीं करते। तो एक दिन से मूसा अलैहिस्सलाम ने नहाते वक्त अपना लिबास एक पत्थर पर रख दिया। तन्हा होकर, तन्हाई में बेलिबास होकर नहाना ये मना नहीं है। लिबास पर एक पत्थर रख दिया। हुआ यूँ कि वो पत्थर उनका लिबास लेकर भाग गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनके ताकुब में ये कहते हुए दौड़े, ऐ पत्थर मेरे कपड़े दे दे, ऐ पत्थर मेरे कपड़े दे दे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कैसे देखा, बेलिबास बरहना हालत में देखा और कहने लगे, वल्ला मूसा अलैहिस्सलाम को तो कोई बीमारी नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कपड़े लिए और पत्थर को मारने लगे। हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया कि अल्लाह की कसम मूसा अलैहिस्सलाम की मार के 6 या 7 निशान उस पत्थर पर अब भी मौजूद हैं। अक्सर रवायात में आता है कि ये वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत से पहले का वाक़या है। हदीस नंबर 198, इसमें नबियों के गुसल की कैफियत दोनों में बताई जा रही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दूसरी रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मरतबा हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बरहना होके गुसल कर रहे थे और उन पर सोने की मकड़ियाँ आसमान से बारिश की तरह बरसने लगीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उन्हें अपने कपड़े में समेटने लगे। इस मौके पर अल्लाह ताला ने आवाज़ दी, ए अय्यूब जो तुम देख रहे हो, क्या मैंने तुम्हें इन चीज़ों से बेनियाज नहीं किया था? हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो सोने की मकड़ियाँ जमा कर रहे हैं, उन्होंने क्या कहा, मुझे तेरे इज़्ज़त की कसम, कसम किसकी खानी है, अल्लाह ही की खानी है, मुझे तेरी इज़्ज़त की कसम, क्यों नहीं, मगर मैं तेरे करम से बेनियाज नहीं हो सकता। बहुत खूबसूरत सा वाक्य हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का, इंशाल्लाह कुरान की तफसीर में तो वजाहत से बात होगी कससुल अंबिया में, लेकिन अगर मुख्तसरन यहाँ पे बता दूँ तो हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत से ये वाक्य हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहले मशरिक में, पीपल ऑफ द ईस्ट, अहले मशरिक में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मालदार कोई नहीं था। मैं आपको बताऊं कि अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत
अय्यूब अलैहिस्सलाम को जो बहुत मालदार बनाया था, उनके पास बहुत से ज़राए और बहुत से असबाब, उनकी ज़रात और खेती बाड़ी थी, उनके खेत बहुत लहलहाती हुई खेतियाँ थी, फिर उसके बाद उनकी तजारत बहुत अच्छी थी, अपनी ट्रेड और अपनी तजारत से वो बहुत माल कमाते थे, फिर उनके पास बहुत से कसीर मवेशी थे। आपको पता है मवेशियों का भी एक अपना कारोबार होता है, और ये मवेशियों से भी बहुत माल कमाते थे, और फिर बहुत कसीर तादाद में अहले खाना से भी अल्लाह ने उनको नवाजा, अहल ओयाल बीवियाँ बच्चे भी बहुत कसीर, तो सारी नेमतों से माला माल, ज़रात खेती बाड़ी तिजारत मवेशी अहलो अयाल बच्चे बीवियाँ सारी नेमतों से माला माल कर रखा था। लेकिन उनका हाल ये था कि वो जो कहते हैं ना ऐश में याद खुदा ना रहा, वो इन नेमतों में गर्क नहीं हो गए थे, कसरत से अल्लाह की इबादत करते, इबादत नवाफिल कसरत से अल्लाह की इबादत करते थे, इतनी कसीर नेमतों में आके इन्हीं में उलझ के इन्हीं के होके नहीं रह गए थे कि इन्हीं के अंदर लज्जतों के अंदर या इन्हीं की मेंटेनेंस में लगे रहते, नहीं, कसरत से अल्लाह की इबादत करते थे। अब जब वो इबादत करते थे तो जो उनके इर्द गिर्द दूसरे लोग थे ना, वो तनकीद करते थे, और वो अपने लिए बिरात करने के लिए, अपने आप को इबादत कम करने की जस्टिफिकेशन देने के लिए कहते थे कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अगर इबादत करते हैं तो इनको कौन सा मुश्किल है, इनके पास तो इतना माल है, इनके तो इतने कारोबार हैं, और इनको तो रोटी रोज़ी की फ़िक्र माश की कोई फ़िक्र ही नहीं है, हम फ़िक्र माश में उलझे हुए हैं और हम रोटी रोज़ी कमाने के चक्करों में उलझे हुए हैं, हमारे पास का इबादतों का वक्त है, और हज़रत अय्यूब अगर इबादत करते हैं तो ये कौन सी बड़ी बात करते हैं, ही हैज़ ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, इनके पास तो फुर्सत है, न फिक्र माश है, न रोटी रोज़ी की कोई फिक्र है, आज़ाद है इन सारे कामों और झंझटों से, ये इसलिए इबादत करते हैं। इसलिए दो चीज़ों की वजह से, एक तो इन लोगों को बात समझाने के लिए कि हज़रत अय्यूब सिर्फ इसलिए इबादत नहीं करते हैं, वो हर हाल में इबादत गुजार रहेंगे, और दूसरे वैसे भी ना हज़रत अय्यूब को आज़माने के लिए, अल्लाह कभी नेमतें देकर आजमाता है और कभी नेमतें लेकर भी तो आजमाता है ना, अल्लाह ने हज़रत अय्यूब को भी आजमाना था और उन लोगों को हकीकत भी समझानी थी, तो फिर हज़रत अय्यूब की आजमाइश शुरू हो गई। अदीब बिन हातिम फरमाते हैं कि जब हज़रत अय्यूब की आजमाइश शुरू हुई तो अल्लाह के हुक्म से एक के बाद दूसरी नेमतें छिनती चली गई, उनके कारोबार उनकी तिजारत में बहुत खसारा हो गया, वो कहते हैं ना धंधा मंदा पड़ गया, तिजारत में खसारा हो गया, बहुत नुकसान हो गया, उनके मवेशी उनके जानवर यके बाद दीगरे एक दूसरे के बाद मवेशी जानवर हलाक होने लगे, मरने लगे, वो भी नुकसान हो गया, फिर उनका सारा माल जो था वो कारोबार भी और उनके खेत जो है ना वो भी खुश्क हो गए सारे, तो जो सारे आमदनी के ज़राए थे ना वो सब ख़त्म हो गए, और फिर हदीस से पता चलता है कि उनके अहलो अयाल भी एक के बाद दूसरा हलाक और यहाँ उनको छोड़ के चले गए, तन तन्हा रह गए, ना माल ना अहलो अयाल, तन तन्हा अकेले रह गए। अब एक ही चीज़ रह गई थी, सेहतमंद जिस्म, अल्लाह ने वो नेमत भी ले ली। हदीस में पता चलता है कि शदीद बीमार हुए, सारे जिस्म की स्किन और सारे जिस्म की खाल के ऊपर आबले ही आबले, पस्चूल्स, छोटे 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 पस्चूल्स सारी स्किन के ऊपर, और जख्म और पस्चूल्स के साथ सारी बॉडी भर गई। अब ये आजमाइशों पे आजमाइशें थी, तन्हाई जुदाई जिस्मानी माली रूहानी हर किस्म की तकलीफ और आजमाइश, बीमारी में कोई इबादत करने वाला, कोई खिदमत करने वाला, कोई गम गुसारी करने वाला, कोई आंसू पूछने वाला, कोई जिस्म दबाने वाला, कोई लुकमा खिलाने वाला, कोई भी नहीं है, अकेले हैं। और इस हाल में वह दुआ कुरान में आती है कि फिर दुआ की थी, रब्बी अन्नी मस्सानी अज़ुर्रु अंता अरहमुर राहिमीन,
तो फिर मोजा हुआ था और अल्लाह ने कहा था अपना पाँव मारे और वो चश्मा फूटा था और अल्लाह ने शिफा दे दी थी। लेकिन इतनी तकलीफ की हालत में, इतनी शदीद बीमारी और इतनी शदीद भूख और अफलास की हालत में भी साबिर शाकिर होने के साथ साथ इबादत गुजार थे। हजरत अय्यूब ने ऐसे मौके पर क्या फरमाया, वो हदीस से आता है कि जब आजमाइशों का एक पूरे का पूरा मुरक्कब फॉर्म में आजमाइशें आई थी बीमारी के साथ, तो फिर उस मौके पर हजरत अय्यूब ने फरमाया कि ए अल्लाह, तू जानता है कि तूने मुझे नेमतों से माला माल किया, मेरा नरम गरम बिस्तर रातों को तैयार होता था, लेकिन मैं अपने नफ्स को यह कहकर रोक देता था कि तू इन चीजों के लिए नहीं बनाया गया। कंफर्टेबल, आसूदा, नरम गरम बिस्तर तैयार होता था, लेकिन कयामुल लैल और तहज्जुद में खड़ा होता था और अपने नफ्स को यह कह देता था कि तू इन चीजों के लिए नहीं बनाया गया। यानी जब नेमतों से माला माल था तो मैं तब भी जब्त नफ्स करके तेरी इबादत और तेरे लिए कयाम करता था, और इलाही अब जो तूने मुझसे मेरी सारी नेमतें छीन ली हैं, तो अल्लाह मेरा दिल तेरे लिए खाली हो गया है। बल्कि हदीस में आता है कि उन्होंने फरमाया कि पहले जब मेरे पास नेमतें थी तो मेरा दिल मसरूफ रहता था, ज़ाहिर है कभी मवेशियों को, कभी कारोबार को, कभी खेतियों को संभालना, लुक आफ्टर करना, तब मेरा दिल मसरूफ होता था, लेकिन अब जब तुमने मुझसे मेरी सारी नेमतें छीन ली हैं तो मेरा दिल तेरे लिए खाली हो गया है। अब मेरे और तेरे दरमियान कोई हाइल नहीं। और फिर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इलाही अगर तेरे इस करम का जो तूने मुझ पे किया, कौन सा करम, वो नेमतें छीनने को भी करम कह रहे हैं, हाँ वो नेमतें छीनने को भी करम कह रहे हैं कि नेमतें छिन गई हैं, मेरा दिल अल्लाह के लिए फारे, ना काम ना कारोबार ना मवेशी ना अहले खाना, कोई फिक्र ही नहीं है, एक अल्लाह ही है जिसके लॉ लगी हुई। इलाही अगर तेरे इस करम को जो तूने मुझ पे किया है अगर शैतान जान ले तो वो मुझ पर बहुत रश करेगा, इलाही मेरी हिफाजत फरमा और मुझे उसके वसवसों से बचा। क्या खूब अंदाज है, हर हाल में राजी बरजा और साबिर शाकिर रहना और हर हाल में अल्लाह का फरमा बरदार, अतात गुजार, इबादत गुजार रहना। ये सब्र, ये शान बेनियाजी, और फिर उस पे दुआ का अंदाज के दुआ में रोना धोना तो था ही नहीं कि अल्लाह देख मेरी खाल का क्या हाल, अल्लाह देख मेरे कारोबार का क्या बना, मेरे धंधे का क्या हुआ, मेरे बच्चों का क्या, कुछ नहीं, बस अल्लाह मुझे तकलीफ ने छू लिया ना और तू बहुत रहम करने वाला, बस आगे तो खुद ही जानता है तू कर जो तूने करना है। बहुत खूबसूरत दुआ है, इसमें तवक्कुल भी है, यकीन भी है, सब्र भी है, शुक्र भी है, अल्लाह की पहचान भी है। अल्लाह को एक एक करके इशू एड्रेस करना जरूरी नहीं है भाई, वो समी है, वो बसीर है, वो खबीर है, वो अलीम है, व्हाई मस्ट आई हैव टू साउंड आउट एवरीथिंग, वो जान रहा है, वो देख रहा है मेरी कैफियत और हालत, और उसके हुक्म से तो हुई है, तो बस अल्लाह तकलीफ ने छू ली और तू बड़ा रहम करने वाला। बहुत खूबसूरत दुआ है। फिर अल्लाह ने वो चश्मा फूटा, उससे गुसल किया और स्किन की तकलीफ दूर हो गई, फिर कारोबार, फिर अहले खाना, और फिर ये अल्लाह ने माल इस शान से वापस किया। किस शान से? गुसल कर रहे थे अपने घर के सहन में, तन्हाई में गुसल कर रहे थे। बाद में तो इसलिए रखा गया कि ये बताया जाए कि अंबिया की सुन्नत ही कि तन्हाई में गुसल करते हैं, सबके सामने बरखा ना हो कि महफिलों में गुसल नहीं करते, लेकिन हदीस में और बहुत सी प्यारी बातें समझ में आ गई। अपने सहन में थे, तन्हाई में गुसल कर रहे थे कि उनके घर के सहन के ऊपर एक बदली आई, और उस बदली में से, वो कहते हैं ना, अल्लाह ने दिया तो छप्पड़ फाड़ के दिया, आसमान से सोने की टिड्डियां बरसने लगीं। अब जब आसमान से सोने की टिड्डियों की बारिश होने लगी और उनके सहन और उनके आंगन में वो सोने की टिड्डियां गिरने लगीं, तो फिर लप भर भर के उसको जमा करने लगे। फिर अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से आवाज़ आई कि क्या ये हेरस है कि अब
अब ना देने के बाद मिल रहे तो क्या हरीस हो गए कि अब इनको लालच में जमा करने लगे हैं? तो उन्होंने फरमाया था कि ये तेरी रहमत है जो बरस रही है, मैं उसको जमा कर रहा हूँ। तो बहुत ही खूबसूरत सा अल्लाह के साथ ताल्लुक है। और ये रब है, आजमाता तो है, लेकिन आजमाइश हमेशा नहीं होती, आजमाइशें कट जाया करती हैं। बाब नंबर 11, लोगों के सामने नहाते वक्त पर्दा करना, तन्हाई बढ़ाना, हज़रत मूसा हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सुन्नत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के लिए ये हदीस। हदीस नंबर 199, हज़रत उम्मे हानी बिनते अबी तालिब, कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाजाद बहन है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहन है। हज़रत उम्मे हानी बिनते अबी तालिब से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि मैं फ़तह मक्का के साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई तो मैंने आपको गुसल करते हुए पाया और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप पर पर्दा किए हुए थीं। आपने फरमाया ये कौन है? मैंने अर्ज़ किया जनाब मैं उम्मे हानी हूँ। मदनी दौर का वाक़या है, फ़तह मक्का का मौका है, हमें पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के मौके पर जब कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का के बाद फ़ातह मक्का बन के दाखिल हुए थे तो अपने आबाई घर में क़याम किया था। ये घर किसका घर है? हज़रत अबू तालिब, आपके चचा हज़रत अबू तालिब, जिन्होंने बहसियत वालिद आपकी परवरिश की थी। ये वही घर है जहाँ पे आप का बचपन, आपका लड़कपन और आपकी जवानी गुजरी थी। ये मक्का में आपका घर था, ये मक्का में आपकी रिहाइश गाह थी। और जब आप हिजरत करके हज़रत अली भी तशरीफ़ ले गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ ले गए, तो फिर ये घर किसको मिल गया? हज़रत अबू तालिब की साहिबजादी हज़रत उम्मे हानी को मिल गया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतह मक्का के मौके पर तशरीफ़ लाए तो अपने उसी घर में जहाँ पे आपका बचपन और आपके वालिद, आपके फादर फिगर और आपके मदर फिगर ने आपको पाला पोसा था, उसी घर में आपकी मोहब्बत, आप उसी घर में तशरीफ़ ले गए। और वहाँ पे फिर जाहिर है सारे दिन की मुशक्क़त के बाद आप गुसल कर रहे हैं, लेकिन उस ज़माने में घरों के अंदर बैतुलखला वगैरह नहीं होते थे तो पर्दे का अहतमाम किया गया था। एक चादर, एक कपड़ा सा ताना गया था और उस कपड़े के ज़रिए पर्दे का अहतमाम करने वाली कौन थी? उनकी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। गोया गुसल के लिए पर्दे का अहतमाम करना ज़रूरी और नबियों की सुन्नत है। तन्हाई में गुसल करना, पर्दे में गुसल करना हया का तकाजा है। अगर किसी जगह कोई पर्दा अवेलेबल ना भी हो तो उसके लिए कोई सिस्टम इनोवेट किया जाएगा, कोई तरीका इख्तियार किया जाएगा, लेकिन बेपर्दा बरहना होके गुसल करना अंबिया के सुन्नत के खिलाफ है। गुसल के लिए पर्दे के एहतमाम में मदद और मुआवनत और खिदमत ली और की जा सकती है। बेटी का रोल पता चल रहा है कि हर काम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुआविन है। कितने काम हमने देखे, वो ऊँटनी की ओज तो वो नन्हे नन्हे हाथों से गिरा रही है मक्की दौर में, फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान उहद में ज़ख्मी होते हैं तो अपने शोहर के साथ मिलके वो राख और वो जो है वो उसमें पानी ला के पहले धो रही हैं और फिर चटाई की राख जो है वो ज़ख्म में भर रही हैं और यहाँ पे पर्दा करती हुई नज़र आ रही हैं। तो बेटी अपने वालिद की मददगार, आनत करने वाली, खिदमत करने वाली और हर काम में मुआवनत करने वाली। पर्दे के मामले में बेटियां बाप की और बाप बेटी के मुआविन होंगे, ये नबियों की सुन्नत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सुन्नत है। अहले खाना एक दूसरे की पर्दे और हया के मामले में मुआविन, मददगार और मुहाफिज होंगे, ये अंबिया के घरानों की सुन्नत है। और फिर हज़रत उम्मे हानी तशरीफ लाती हैं। आप इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पोजीशन देखें, आप इतनी बड़ी, इतने बड़े जंगी लश्कर के सिपा सालार आज़म हैं, आर्मी चीफ हैं, मदीना की रियासत के सरबराह, हेड ऑफ द स्टेट हैं और अब तो फातह मक्का हैं, कॉन्करर ऑफ मक्का बनके, लेकिन इस पोजीशन में भी
क्या है, रहम के रिश्तों को अहमियत दी जा रही है, रहम के रिश्तों को अहमियत दी जा रही है, चचाजाद बहन को अहमियत दी जा रही है, रहम के रिश्तों की अहमियत, ख्वातीन इस्लाम की अहमियत। कि आपने ये नहीं कहा कि ये औरतें इस मौके पे क्या शोरगुल करें या औरतों को निकालो, नहीं, आप तवज्जो से बात सुन रहे हैं, इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। और हज़रत उम्मे हानी की सिर्फ बात, आपने तो बात से बढ़ के मामला फरमाया था। हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वाके वो सिचुएशन बताई थी कि मेरे घर में कुछ मुशरिकीन मक्का हैं और मैंने उनको अमान दी है, मैंने उनको हिफाजत का वादा किया है, और हज़रत अली मेरे घर के सहन में तलवार उनके ऊपर, उनके सरों के ऊपर तलवार लेकर खड़े हैं और वो कह रहे हैं कि मैं इनकी गर्दनें उड़ा दूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक मुसलमान खातून की बात नहीं सुनी थी, सिर्फ अपनी चचाजाद बहन की बात सुन के हमें ये पैगाम नहीं सिखाया था, बल्कि आपने इससे बढ़ के आपने फरमाया जिसको उम्मे हानी ने पना दी उसको हमने पना दी। ये है औरतों की अहमियत, ये है मुसलमान औरत का स्टेटस रहमतुल्लिल आलमीन की जिंदगी में। ये दिन आपकी जिंदगी का एक बहुत अहम दिन है, आपकी कामयाबियों का एक बेहतरीन कामयाब दिन है, आपका एक इंतहाई मसरूफ दिन है, लेकिन इस दिन में भी ना कोई तकब्बुर है, ना कोई घमंड है, ना कोई गरूर है, आजी है, सिला रहमी है, औरतों को अहमियत दी जा रही है, रहम के रिश्तों को केटर किया जा रहा है। एक वाक्य के अंदर अगर हम डूब के देखें तो उस वाक्य ढेर से नमूने हमें रोल मॉडल के तौर पे नजर आते। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अमान दी जिनको उम्मे हानी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अमान दी थी। बाब नंबर 12, जम्बी का पसीना, यानी वो शख्स जो जनाबत की हालत में है, जम्बी का पसीना और मुसलमान का नापाक ना होना। हदीस नंबर 200, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें मदीना के किसी रास्ते में मिले और वो खुद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जनाबत से थे, यानी अभी उन्होंने गुस्ल नहीं किया हुआ था। असल में मैं पता ये चलता है हदीस की शरह में कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये मदनी दौर की हदीस है, और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़तेह खैबर के बाद इस्लाम कबूल किया था, 7 हिजरी के बाद इस्लाम कबूल किया था, गोया ये 7 हिजरी के बाद का दौर है। हज़रत अबू हुरैरा ने बड़ी देर से इस्लाम कबूल किया था और उस ताखीर पर उनको एक नदामत भी थी, और फिर उन्होंने देर से आने की वजह से फिर उन्होंने अपने आप को दीन का इल्म सीखने के लिए वक्फ कर दिया था। असाबे सुफा में थे, सुफा एक चबूतरा था जो मस्जिद नबी के बाहर था। असहाबे सुफा वो कुछ लोग थे जो हमा वक्त फुल टाइम दीन का काम, दीन सीखते सिखाते, इन्होंने अपने आप को, अपनी जिंदगियों को दीन सीखने के लिए वक्त किया हुआ, ये असहाबे सुफा थे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु इस नापाकी की हालत में थे और ये किसी कुएं या पानी के जरिए के पास गुसल करने के लिए जा रहे थे, और रास्ते में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई। वो कहते हैं कि मैं जनाबत में था और वो कहते हैं कि मैं आपसे अलग हो गया, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने आए, आपने मुलाकात करने की बजाय आपने विड्रॉ कर लिया और अलग हो गए। जब गुसल करके वापस आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, ने दरियाफ्त किया, अबू हुरैरा तुम कहाँ चले गए थे, यानी रास्ते पर मैंने तुम्हें अपनी तरफ आते हुए देखा, आमना सामना हुआ, लेकिन मुझे मिले बगैर तुम कन्नी कतरा के, निगाहें चुरा के तुम कहीं चले गए थे, तो तुम कहाँ चले गए थे। उन्होंने अर्ज़ किया मुझे नहाने की हाजत थी, बस मैंने तहारत के बगैर आपके पास बैठना बुरा ख्याल किया। आपने फरमाया सुभान अल्लाह, मोमिन किसी हाल में नजस नहीं होता। इससे एक बहुत अहम बात समझ में आ रही, हज़रत अबू हुरैरा जनाबत की नापाकी की हालत में थे, उन्होंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब एहतराम और आपकी तकदीस का वो एक ख्याल रख के उस नापाकी और बेवजू हालत में आपके पास बैठने को मुनासिब नहीं समझा, लेकिन आपने पास बैठने से मना नहीं किया।
गोया जनाबत की नापाकी में गुसल से पहले किसी से मिलना, बोलना, खाना पीना या कोई जायज़ ज़रूरी काम करना मना नहीं है, बशर्ते के वुजू हो। ये बात मैं कल भी आपको बार बार दोहरा रही थी कि जनाबत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू करना आपकी सुन्नत मुअक्कदा है। कोई ऐसे वाकयात हैं कि आपने वुजू के बाद गुसल को मौखर किया, और ये उम्मत की सहूलत के लिए था, कभी सुस्ती होगी, कभी कुछ काहली होगी, कभी थकावट होगी, कभी पानी नहीं होगा या गर्म पानी नहीं होगा, तो ऐसी मजबूरी की हालतें या कुछ नहीं महज सुस्ती की हालत की वजह से भी वुजू करने के बाद गुसल को मौखर किया जा सकता है। और ऐसी हालत में जब वुजू करने के बाद गुसल को मौखर किया जाए तो मामूलाते ज़िंदगी जो ज़रूरी हैं उनको कैरी ऑन किया जा सकता है। जैसे एक दूध पिलाने वाली माँ है, उसने जनाबत के बाद ताल्लुक के बाद वुजू तो कर लिया, लेकिन बच्चे को दूध पिलाना है और अभी गुसल नहीं किया, तो वो माँ क्या बच्चे को दूध नहीं पिला सकती? ये नॉर्मल मामूलाते ज़िंदगी के काम, या एक खातून के शौहर ने दफ्तर जाना है तो क्या वो नाश्ता नहीं बना सकती? ऐसी ज़रूरियात ज़िंदगी गुसल से पहले अगर वुजू कर लिया हो तो ये काम ज़रूरत के तहत किए जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें हदीस व सुन्नत से ये पता चलता है कि जनाबत की नापाकी को वुजू कदरे घटा देता है। वुजू के साथ जनाबत की नापाकी ख़त्म नहीं होती है, लेकिन वो नापाकी की कैफियत कदरे घट जाती है, और उस घटी हुई नापाकी की वजह से कुछ मामूलात जो ज़रूरी है मजबूरी की हालत में वो किए जा सकते हैं। बहरहाल जल्द अज जल्द गुसल करना मुस्तहब अफजल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा गालिब रूटीन है। बाब नंबर 13, जनाबत के बाद सिर्फ वुजू करके सोना। हदीस नंबर 201, हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, हज़रत उमर बिन खत्ताब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या हम में से कोई बहालत जनाबत सो सकता है? आपने फरमाया, हाँ, जब तुम कोई जनाबत की हालत में हो तो वुजू कर ले और सो जाए। बाब नंबर 14, जब शोहर बीवी के खतान मिल जाएं तो गुसल ज़रूरी है। हदीस नंबर 202, ये वही हदीस है जो मैंने पीछे किताबुल वुजू में हदीस आई थी उसकी वजाहत में जो बात बताई गई, तो ये वही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शोहर अपनी बीवी के चारों हिस्सों के दरमियान बैठ जाए और उसके साथ सही करे यानी दखूल करे तो गुसल वाजिब है। पीछे बात हो चुकी है कि गुसल के लिए मनी का खारिज होना ज़रूरी नहीं है, महज दखूल भी गुसल को वाजिब कर देता है। अल्लाहुम्मा जअलनी मिन अत्तवाबीना व जअलनी मिन अल्मुतताखिरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।